अगर आपको बहुत पुरानी खांसी है, जहाँ आपका गला खराब रहता है, यानी कि कुछ ऐसी चीज़ जो आपको शूट नहीं करती और गला खराब हो जाता है, तो आप 2 पॉइंट द्वारा, एक्यूप्रेशर पॉइंट द्वारा आप अपनी दोनों प्रॉब्लम को, खांसी को और गले की दिक्कत को सही कर सकते हैं। वो पॉइंट है क्या? ये वाले पॉइंट हैं। आपने इस पॉइंटों को इस तरह 5 मिनट सुबह, 5 मिनट दोपहर और 5 मिनट शाम ये पॉइंट प्रेस करने हैं, इस तरह घर्षण करना है। और दूसरा पॉइंट ये वाला, इसको इस तरह आपने 5 मिनट सुबह, 5 मिनट दोपहर, 5 मिनट शाम, कहीं भी बैठे कोई भी कार्य करते हुए करें तो आपकी जो खांसी की दिक्कत है और गले की दिक्कत है वो सही हो जाएगी। नित्य प्रति करें। धन्यवाद।